कितनों के नाम लूं, बहुत सारे सांसद हैं। एक सबसे यंगेस्ट सांसद हैं, भीम आर्मी टीम के जो चीफ हैं चंद्रशेखर रावत साहब, आवाज बनने को तैयार हैं। हम एग्जैक्ट 150 लोग उस दिन जंतर मंतर पे बैठ के गुजारिश करेंगे कि डीओपीटी मिनिस्टर आकर के बात करें। शायद उनको लग रहा होगा कि देश के शिक्षकों की उतनी औकात नहीं है, लेवल नहीं है कि उनसे बात किया जाए। तो हम चाहते हैं कि देश का विपक्ष हमारे साथ अगर आके बैठता है तो आप उनसे बात कर लीजिए, हमारी आवाज को उनके थ्रू सुन लीजिए, लेकिन सुनिए, ये हम चाहते हैं।